कुछ बातों पर मुस्कुरा देना ही बेहतर है। अब हर किसी को गाली देना अच्छा नहीं लगता। लोग कहते हैं कितना घमंड है इसमें। मैंने भी बड़े प्यार से कहा, गुलामी हमें आती नहीं और अकड़ हमारी जाती नहीं। बात ऐसी करो कि सामने वाले का दिल जीत लो और स्माइल ऐसी दो कि जलने वाले का कलेजा चीर दो।